أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله صدق الله المولان العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين लखद में इश्के रुखे शह का दाग ले के चले अंधेरी रात सुनी थी चराग ले के चले तेरे ग़ुलामों का नक्शे कदम है राह खुदा वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले ज़रात मोहतरम कुरान मुक़दसा की आयत की तिलावत मैंने आप हजरात के सामने की है आज की इस खूबसूरत दरस हदीस की महफ़िल है उम्मीद है आप हजरात से कि इन शौर समात फरमाएंगे और अल्लाह उसके रसूल ने हमें जो तलीमत दी है उसी के मुताबिक इनशाला ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे अल्लाह ताला इशाद फरमाता है या लजीना अमनतुल्ला ए ईमान वालो अल्लाह से डरो अल्लाह से डरने का मतलब यह है कि सुबह से लेकर शाम तक हम जितने काम करते हैं उसमें हमें यह ज़रूर देखना है कि परवरदिगार ने हमें किन चीज़ों से रोका है और किन चीज़ों से नहीं रोका है अगर आप इस चीज़ का जायज़ा लें तो एक मुसलमान जब अल्लाह उसके रसूल का कलमा पढ़ के मुसलमान बनता है और साथ साथ में जब वो अपने आप को मुसलमान मोमिन समझने लगता है तो उसके लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि वो दीन का ख्याल करे दीन हमारा क्या कहता है दीन का हुक्म क्या है दीन ने जो बातें हमें बताई हैं उसमें हमारा कितना फ़ायदा है दुनिया में कितना फ़ायदा है आखिरत में कितना फ़ायदा है आप गौर करें अल्लाह तबारक ताला ने हमें दुनिया में भेजा है तो हमारे साथ फरिश्ते हैं जो हमारे अच्छे बुरे काम को लिखते हैं जिस ज़मीन पर हम चलते हैं इस ज़मीन पर चलने के साथ साथ अगर हमसे खताए हो हमसे गुनाह सरजद हो तो ये फरिश्ते लिख रहे हैं ज़मीन भी जान रही है आसमान भी जान रहा है बल्कि किताबों में तो यहां तक आया कि क़यामत के दिन फरिश्ते ज़मीन फलक रोज़ो सब रोज़ो शब ये तमाम चीज़ें गवाही देंगी किसके हक में अगर हम सब ने ज़मीन पर रहकर अच्छे काम किए तो ये ज़मीन कयामत के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में गवाही देगी परवर दिगार ये तेरा वो बंदा है जो मेरी पीठ पर जब चलता फिरता था तो नमाज़े भी पढ़ता था परवर दिगार ये तेरा वो बंदा है ये रमज़ान के रोज़े भी रखता था परवर दिगार ये तेरा वो बंदा है ये कुरने मुकदस की तिलावत भी करता था परवर दिगार ये तेरा वो बंदा है जो तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नतों पर अमल भी करता था परवर दिगार ये तेरा वो बंदा है जब ये जिंदगी अपनी दुनिया में गुजार रहा था तो परवरदिगार ये तेरे जिक्र की महफिल में भी शरीक होता था अगर हमने इस दुनिया में रह के ये सारे अच्छे काम किए तो कयामत के दिन ये ज़मीन हमारे हक में ये गवाही देगी और अगर हम इस दुनिया में रह के नमाज की पाबंदी ना कर सके कुरान की तिलावत ना कर सके मुकद्दस में अल्लाह ने हम मुसलमानों के लिए क्या क्या हुक्म नाजिल फ़रमाया है अगर हम ये भी ना कर सके और इस दुनिया में रह के हमने जिस नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा अगर हमने उनकी सुन्नतों पर अमल नहीं किया अगर हमने अपने आप को छोटे बड़े गुनाह से नहीं बचाया तो ये ज़मीन कल क़यामत के दिन हमारे हक में सुल्तानी गवाह बन जाएगी और जब यह जमीन हमारे हक में गवाही देना शुरू करेगी तो इंसान कहेगा वकैल दिन इंसान कहेगा हाय अफसोस इस जमीन को क्या हो गया ये तो आज मेरे खिलाफ गवाही दे रही है इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया लोगो अल्लाह से डरो जब अल्लाह से डरोगे तो तुम्हारी दुनिया आखिरत बेहतर हो जाएगी और जिन लोगों ने दुनिया में अच्छा काम किया जमीन उनके हक में बेहतर गवाही देगी मगर जिन लोगों ने इस दुनिया में रह के अपनी जिंदगी बेहतर न गुजारी एक इंसान जवान होता है जवानी की दहलीज पे कदम रखता है और फिर वो ये नहीं देखता कि मैंने अल्लाह को एक माना है तो मेरे लिए हुक्म क्या है अल्लाह का हुक्म क्या है उसके महबूब का हुक्म क्या है ये चीज़ बालए ताक रख के इंसान न जाने कितनी गुनाहों की मंजिल तय करते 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 बहुत आगे निकल जाता है बिल आखिर बुढ़ापे की मंजिल पर पहुंच जाता है और जब ऐसी मंजिल पर पहुंचता है तब उसे इस बात का एहसास हो जाता है अब मेरा वक्त करीब आने वाला है अब मैं इस दुनिया को अलविदा कहने वाला हूं फिर इंसान बुढ़ापे में जब ना तो उसकी जबान सही से अदा हो पर उसके जबान के ना तो सही से कलमात अदा हो पाते हैं ना उसका वजूद ना उसका जिसम साथ दे पाता है जोड़ों में दर्द कमर में दर्द पैर में दर्द सर में दर्द इस तरह के दर्द शुरू हो जाते हैं अब बुढ़ापे में ऐसे एहसास होता है कि हमें कुछ अच्छे काम करना चाहिए मेरे भाई आपने जवानी को जो अल्लाह ने आपको दी है आपने जवानी में अल्लाह तबारक तला की तरफ रुजू नहीं किया अपने दामन को गुनाहों से साफ नहीं किया अल्लाह से रिश्ता मजबूत नहीं किया अगर बुढ़ापे में ये हमारा और आपका अलमिया है कि जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तब तो उसे फिक्र आती है कि कुछ इबादत कर लेना चाहिए जब तक जवानी थी हुस्न था जवानी का नशा था मालो दौलत थी कुछ ख्याल नहीं आया आज जब जवानी ढली है तब उसे मस्जिद का दरवाजा नजर आ रहा है मेरे भाई मैं आपसे बड़े मोहब्बत से पूछना चाहता हूँ अल्लाह ने आपको जवानी दी हुस्न दिया दौलत दी सब कुछ दिया आपने जवानी में अल्लाह तबारक ताला के किसी हुक्म का ख्याल नहीं किया फिर परवर दिगार देखता रहा आप बुढ़ापे की मंजिल पर पहुंचे बुढ़ापे की मंजिल पर पहुंच के जब आपको यकीन हुआ कि अब मेरा वक्त अजल आने वाला है मैं दुनिया को अलविदा कहने वाला हूं उस वक्त आपने मस्जिद का दरवाजा पकड़ा अगर अल्लाह इंसाफ करने पर आ जाए और आपकी इबादत कबूल ना करे तो फिर हमारा बनेगा क्या हम क्या जवाब देंगे परवर दिगार को कब्र में जाने के बाद और कयामत के दिन जब अल्लाह ताला हमें अपने सामने खड़ा करेगा तो हम क्या जवाब देंगे मेरे भाइयों अल्लाह तबारक ताला की रहमत तुम्हें आवाज दे रही है आ जाओ या यूहल इंसान और रब की दहलीज को छोड़ जाने वाले इंसान माँ गर रखा कल करीम तू वापस आ जा तेरा रब बड़ा ही करीम है तेरा रब तेरी जो है एक नदामत के आंसू से अल्लाह तेरी खताओं को माफ फरमा देगा मेरे भाइयों अल्लाह को राज़ी कर लो अल्लाह तबारक ताला से डरो दुनिया में डरो ताकि आखरत में डरना न पड़े आखरत में घबराहट न हो परेशानी न हो जो दुनिया में नहीं डरते वो आखरत में न जाने कौन कौन सी दुश्वार गुजार घाटियों से गुजरेंगे जिन्होंने दुनिया में अल्लाह तबारक तला का खौफ अपने दिल में रखा उनकी दुनिया आखरत बेहतर हो जाएगी ईमान क्या है ईमान ये है ईमान की जुज ये बातें बयान की गई कि सात चीजें ऐसी हैं अगर ये किसी मुसलमान में पाई जाए तो समझ लो कि उसके सीने में ईमान मौजूद है और अगर ये बातें ना पाई जाए तो समझ लो कि फिर उसका ईमान अभी मुकम्मल नहीं हुआ सबसे पहली चीज हमारी जबान है जबान को हमें रोकना है कौन कौन सी चीजों से एक तो हमारी जबान गलत बयानी ना करे हम जो भी बातें करें कोशिश करें कि हमारे लहजे में अखलास हो बात करें तो जुमलों में सच्चाई हो हम झूठ ना बोले झूठ बोल के हम दूसरे को धोखा दे सकते हैं लेकिन अपना काम तो बना सकते हैं लेकिन हकीकत में हम अपना नुकसान करते हैं दूसरे को तो झूठ बोल के हम तसल्ली दे सकते हैं लेकिन अपना नुकसान करते हैं तो अपनी जबान को गलत बयानी से जबान को गीबत और चुगली और दूसरे पर इल्जाम और तहमत लगाने से फजूल बोलने से रोकना है एक बात और समझ लीजिए पाक में आया कि जब सुबह होती है तो जबान पूरे जिसम के आजा जबान के आगे हाथ जोड़ते हैं और कहते हैं तू सलामत रहना अगर तू सलामत रही तो पूरा वजूद सलामत रहेगा सारे जिसम के आजा जबान से मुखातिब होते हैं और कहते हैं तू सलामत रहना अगर तू सलामत नहीं रही तो पूरा वजूद मुश्किल में पड़ जाएगा इसी मौके पर मेरे वसल्लम ने बड़ी प्यारी बात बयान फरमाई आप फरमाते हैं मेरे गुलामों तुम दो चीज़ों की जमानत मुझे दे दो मैं जन्नत की जमानत तुम्हें देता हूं तो वो दो चीजें क्या है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं एक अपने जबान की जमानत दे दो एक जो बत्तीस दांतों के बीच में है इसकी जमानत दे दो कि तुम इसकी हिफाजत करोगे दूसरा दो टांगों के दो पैरों के बीच में जो तुम्हारी शर्मगाह है इसकी भी जमानत दे दो कि तुम नाजायज और बदकारी की जानिब नहीं जाओगे अगर इन दो चीज़ों की जमानत तुम हुजूर को देते हो तो हजूर नबी तुम्हें जन्नत की बशारत दे रहे काश हमारी कौम के जवान जिन्हें अल्लाह ने जवानी दी है वो जब भी अपने आप को उस जानिब ले जाए तो रिश्ता हलाल का हो हराम चीजों में पढ़ के अपनी आगबत न बर्बाद करो और फरमाया कि एक तो जबान की हिफाजत अपनी जबान को फजूल गोई से रोकना है जहां तक हो सके क़लामुल्लाह की तिलावत करनी है अल्लाह के जिक्र को करना है उसके जिक्र की महफिल में शरीक होना है और दूसरी बात जो बयान फरमाई फरमाया कि उसके दिल से अदावत बहुतान, मुसलमान भाई का हसद निकल जाए हसद बहुत खराब चीज है किसी ने कहने वाले ने यह बात कही है कि हसद करोगे तो कुछ नहीं पाओगे हसद करोगे तो कुछ नहीं पाओगे और खुदा का शुक्र अदा करोगे तो गिन नहीं पाओगे तो कोशिश करें और हसद से बाज आ जाए हसद बहुत ही खराब बहुत ही रजील तरीन बीमारी है इसके बारे में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अल अल्हसदु या हसनाती कमाता कुल हतब ये जो हसद है जब ये किसी के ऊपर मुसलत होता है कोई इसको अपने अंदर जगह देता है तो मेरे आक सलाम फरमाते हैं हसद नेकियों को इस तरह खत्म कर देता है जिस तरह आग में लकड़ी डाली जाए और वो जल के खाक हो जाती है मेरे भाई अल्लाह की रजा पर राजी रहें अल्लाह तबारक तला ने आपको जो दिया है वो आपके लिए बेहतर है हसद करेंगे तो फिर ये आपके लिए बेहतर नहीं है अल्लाह ने जो दिया है उसकी रजा में राजी रहना यही तो अल्लाह से मोहब्बत की निशानी है और फरमाया कि ये चीजें हमारे लिए जो है बहुत ही बायसे इबरत है कि इस पर अगर हम गौर करें दो बातें हो गई तीसरी बात फरमाया कि उसकी नज़र हराम खाने पीने और हराम लिबास वगैरह से महफूज रहे एक तो ये कि हम अपनी नज़रों को उस जानब ना ले जाए आज सोशल मीडिया का दौर है अल्लाह से दुआ करता हूं अल्लाह हमारे सारे मुसलमान भाइयों को बेहयाई के मंजर बदकारी के मंजर देखने की जो लत हमें लगती जा रही है अल्लाह तबारक ताला हमारी कौम को इस बेहयाई के मंजर से बचने की तोफ़ी कथा फरमाए अगर हम ना बचे तो हमारा होगा क्या मेरे फरमाते हैं मला अल्लाह योल क्यामती जिस मुसलमान ने इस दुनिया में अपनी आंख से बेहयाई और बदकारी के मंजर को देखा कल कयामत के दिन अल्लाह उसकी आँख में आग को भर देगा मेरे भाइयों जब आपके नफ्स की ख्वाहिश इस जानिब जाने लगे बेहयाई के मंजर की तरफ तो थोड़ा सा रुक के ये जरूर सोचना कि अगर हम इस बीमारी में मुब्तला हुए तो कयामत के दिन हमारी आँख में आग भरी जाएगी और चौथी बात मेरे आका व सलाम का फरमान भी है कि हमारे पेट में हराम गिजा ना जाए मेरे अकाल सलाम इर्शाद फरमाते हैं इजा वक़ात लुकमत मिनल हराम फी बतन बनी आदम जब बनी आदम के पेट में हराम का लुकमा पड़ा तो जब हमारे हलक से नीचे हराम का लुकमा जाता है तो होता क्या है लानहु कुल्लू मलकिन फिल अर्दी वस्समा जब हमारे पेट में हराम का लुकमा जाता है तो जमीन और आसमान के सारे फरिश्ते हमारे ऊपर लानत करते हैं और आगे क्या फरमाया मादामत तिल का लुकमा फीबनी व इमाता अला तिल का हालती वाहु जहन्नम वो हराम का लुकमा जो खाया है अगर इसी आलम में उसे मौत आ गई फमा वाहु, वाहु जहन्नम उसका ठिकाना जहन्नम बनेगा मेरे भाइयों हमें इस जानिब थोड़ा सा तवज्जो देनी है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि सुबह से शाम मेहनत करके जो हम रोजी हासिल करते हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि हम हराम की गिजा खाने पर लगे हैं ये आज का दौर है कि लोग अपने खाने पीने के मामला में भी फैसला नहीं कर पाते कि हम जो खा रहे हैं ये हलाल है या हराम है आप ज़रा गौर करें सहाबा इकराम के ज़माने की औरतों को देखें ताबइन के ज़माने की औरतों का हाल ये था कि जब तुम उनके शौहर घर से मेहनत मजदूरी के लिए जाते थे तो औरतें अपने शौहरों का हाथ पकड़ लेती और क्या कहती मेरे शौहर नामदार आप रोजी कमाने तो जा रहे हैं लेकिन जब आप कमा के लाएं तो हलाल रोजी लेके आना हलाल रुकमा लेके आना हलाल रोजी हमें चाहिए इसलिए कि हमारा वजूद हमारा जिस्म इतना मजबूत नहीं है कि यह जहन्नम की आग का मुकाबला कर सके और वो औरतें क्या कहती अ मेरे शौहर नामदार मुझे हलाल रोजी खिलाना चाहे सूखी रोटी हो ताकि हमारी आखरत बर्बाद ना हो और आज जिस दौर में हम जिंदगी गुजार रहे हैं यहां तो औरत की डिमांड पूरी होनी चाहिए उसके अखराज उसके लवाजिमात पूरे होने चाहिए कितनी ऐसी औरतें हैं जो पूरी पूरी जिंदगी गुजर गई कभी उन्होंने अपने शोहर से इस चीज का मुतालबा भी नहीं किया कि जो तुम कमा के ला रहे हो कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी गरीब का हक मार के लाए किसी किसी जो है यतीम का हक मार के लाए किसी का जो है हक दबा के लाए तो ये जो है कहीं ऐसा तो नहीं कि तुमने ये किया है मेरे भाइयों जिंदगी बड़ी मुख्तसर है बर मेहरबानी मेरी आपसे गुजारिश यह है कि अपने कमाई पर तवज्जो देना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हम हराम खाने पीने में मुब्तला हैं और पांचवी बात फरमाया कि जहां तक हो सके अपने हाथ को जब हमें पता चल जाए कि यह चीज हराम तरीके से हासिल की गई या ये हमारे लिए हराम है तो उसे छोड़ देना है जब आप उसे छोड़ देंगे तो होगा क्या यहां पर एक बड़ी प्यारी रिवायत है हजरत का अल्लाह तबारक ताला ने जन्नत में एक सब्ज मोती का महल पैदा फरमाया है, है, बनाया सब्ज मोती का महल पैदा फरमाया है और उसमें सत्तर हजार घर हैं हर घर में सत्तर हजार कमरे हैं और उनमें वही शख्स दाखिल हो सकता है जिसके सामने हराम चीज रखी गई हो हराम गजा रखी गई हो और उसने इस ख्याल से छोड़ दिया कि यह हमारे लिए अल्लाह ने हराम की है तो जो लोग दुनिया में अपने आप को इस चीज से बचाएंगे फिर कयामत के दिन अल्लाह तबारक ताला उन्हें इनाम बड़ा अता फरमाएगा और छठी बात जो हमारे लिए है वो ये कि हमारा कदम उसका कदम अल्लाह की नाफरमानी में ना चले बल्कि सिर्फ अल्लाह तबारक तला की एतात फरमा बरदारी में और की मजलिस में जाने और बैठने और बैठने के बाद दीन हासिल करने में जाए अगर इस तरह हम चलते हैं तो ये हमारे ईमान वाला होने की निशानी है क्यों अगर हम दुनिया में कहीं भी जाएं जितना भी चलते हैं अगर हमारे कदम नेकी की तरफ चलते हैं तो ये जमीन खुद कयामत के दिन गवाही देगी परवर दिगार ये तेरा वो बंदा है जब मेरी पुश्त पर चलता था तो नेकी के लिए चलता था भलाई के लिए चलता था अच्छे काम के लिए चलता था परवर दिगार ये तेरा वो बंदा है जब मेरी पुश्त पर चलता था तो तेरी रजा के लिए चला करता था मेरे भाई ये कदम जिससे हम चल के गुनाह की तरफ जाते हैं यही कदम कयामत के दिन हमारे हक में गवाही देंगे तो उस दिन की रसवाई और बदनामी से बचने के लिए अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए हम अपने कदम को गुनाह की जानिब से रोके और अपने कदम को ऐसी जगह ही लेके जाएं जहां पर हमारे लिए भलाई हो मैंने किताबों में पढ़ा है हज़रत उमर फारूक आजम जब अपने मकान से निकलते कुछ दूर अपनी ज़रूरत से जाते फिर वापस आते तो पत्थर का टुकड़ा लेते और अपने कदम पर मारते अपने पैरों पर मारते और फरमाते अय पैर अल्लाह की रजा में चलना अल्लाह को राजी करने के लिए चलना वरना कल तेरा हश्र ठीक नहीं होगा आप खुद अपने पैरों से मुहासिबा करते ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह के नबी नबीम ने दुनिया में जन्नत की बशारत दी है जिनको जन्नत की बशारत उस खुशखबरी मिल चुकी है ये उनका हाल है फिर हम और आप अपने बारे में सोचें कि हमारा क्या बनेगा हम इस दुनिया में रह के अपनी जिंदगी को किस तरह गुजार रहे हैं आखिरी बात जो शख्स इबादत करने लगे अल्लाह उसके रसूल का जिक्र करने लगे फिर उस इंसान के लिए जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है वो ये कि हम जो इबादत कर रहे हैं जो तस्बी तहलील कर रहे हैं जो दुरूद पाक पढ़ रहे हैं जो नमाज पढ़ रहे हैं जो कुरान की तिलावत कर रहे हैं ये हम जितनी चीजें कर रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि इसमें रियाकारी दाखिल है रियाकारी क्या है मतलब ये कि हम जितने भी अच्छे अमाल कर रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि हम गैरों को दिखाने के लिए कर रहे हैं आज जिस दौर में हम जिंदगी गुजार रहे हैं आज लोगों के पास इलम नहीं है आदमी थोड़े तो� दिन नमाज पढ़ता है और जब थोड़े दिन वो इबादत करने लगता है तो लगता है उसे कि बस हमने तो जन्नत जो है खरीद ली है और हमारे लिए तो सारी चीजें बेहतर हैं ऐसा नहीं है हम और आप जो इबादत कर रहे हैं अगर इसमें हल्का सा भी रियाकारी और दिखावा शामिल हुआ तो हदीस पाक में है कि जो मुसलमान इस दुनिया में जितने भी अच्छे काम करे और उसमें उसका ये मकसद हो कि लोग देखें और मेरी तारीफ करें भाई बंदा बड़ा नमाजी है बड़ा कुरान की तिलावत करने वाला है बड़ा ईमानदार है बड़ा ये है तो अगर कोई मुसलमान ये सोचे कि मैं अच्छा काम करूं इसलिए कि लोग मेरी तारीफ करें तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों के आमाल कयामत के दिन इनके मुंह पर मार देगा और अल्लाह फरमाएगा जाओ तुमने जिसके लिए ये सारे अच्छे काम किए हैं आज उसी से बदला ले लो मेरी बारगाह में तुम्हारे लिए कुछ नहीं बचा है मेरे भाई ये जिंदगी बड़ी कीमती है और मुख्तसर भी कोशिश करें हम धीरे धीरे अपनी ज़िंदगी से गुनाह से नफरत और नेकियों से मोहब्बत करने के माहौल में आ जाएं अल्लाह तबारक ताला से दुआ करें कि अल्लाह हमें हिदायत अता फरमाए उसके महबूब का जो कलमा पढ़ा है बस उसके महबूब के तरीके पर चलें सहाबा के तरीके पर चलें ये वो बातें मुख्तसर थी जिसमें हमें ये बताया गया कि ये वो सात बातें हैं। अगर किसी मुसलमान में पाई जाए तो समझो कि उसके अंदर ईमान है और अगर ये ना हो तो फिर बंदा ईमान वाला कैसे है फैसला हमें और आपको करना है इसीलिए परवरदिगार ने फरमाया इन अल्लाह बेशक अल्लाह से डरो और अल्लाह तबारक ताला को राजी करने की कोशिश करो अस्सलाम वालेकुम